हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं दीप्ति शर्मा। मैं एक रेकी और एनर्जी हीलर हूं, डायबिटिक एजुकेटर हूं, जो डाइट प्लान से डायबिटीज़ के साथ साथ अनेक बीमारियों का इलाज करती हूं। मैं एक काउंसलर हूं और एक एनएलपी कोच हूं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो जिस टॉपिक पर मैंने बनाया है वह है कलर थेरेपी। कलर थेरेपी बहुत अच्छे से हमारी बॉडी के ऊपर काम करती है। जैसा कि आप में से कई लोग जानते होंगे कि हमारा ऑरा जो है वो कलर से बना हुआ होता है और हमारे शरीर का हर अंग एक पर्टिकुलर कलर को रिप्रेजेंट करता है। तो कलर्स जो हैं हमारी बॉडी पे बहुत मिराकुलस काम करते हैं। तो आज का जो मैंने वीडियो बनाया है वह बनाया है कफ कोल्ड स्नीजिंग के ऊपर, जिसमें मैं कलर्स यूज़ करूँगी, थेरेपी बताऊँगी आपको। आज का टॉपिक सिर्फ इसी टॉपिक पर रहेगा आज का वीडियो, क्योंकि ये बहुत बड़ा एक वाइड टॉपिक है, तो सब चीज़ें आज कवर नहीं हो पाएंगी। इससे पहले कि मैं आज का वीडियो शुरू करूं, मैं आप सभी लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ आप मेरे चैनल डिवाइन टॉक्स को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन वीडियोज़ का पूरा लाभ पहुँच सके। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। चेंज ऑफ वेदर काफ़ी ज़्यादा है इस वक्त, और उस वजह से खांसी जुकाम हो जाना ये आम बात है, ख़ास तौर पे बच्चों में या बूढ़ों में जिनकी इम्यूनिटी ऑलरेडी काफ़ी वीक होती है। तो ये जो आज मैं आपको कलर थेरेपी बताऊंगी, ये हम हाथों के ऊपर यूज़ करेंगे। दोनों हाथों के ऊपर ये कलर थेरेपी यूज़ करेंगे, और ये कलर्स जो हैं ये पर्टिकुलर इसके पॉइंट्स होंगे जिनके ऊपर मैं ये कलर आपको अप्लाई करना बताऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर पहला सिम्टम आपको आ रहा है कि स्नीजिंग स्टार्ट हो गई है, रनिंग नोज़ है बच्चों में, तो जैसे ही ये स्टार्ट होगा तो आपको हाथों पर कलर यूज़ करने हैं। हाथों में आपने देखा होगा फिंगर में हमारे 3 जॉइंट होते हैं, लोअर जॉइंट, मिडल जॉइंट और अपर जॉइंट। इन्हीं जॉइंट्स के ऊपर आपको कलर यूज़ करना है, और जो कलर मैं बताऊंगी वो उस पर्टिकुलर जॉइंट पर ही आपको लगाना है। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे। अगर आपको रनिंग नोज़ है, स्नीजिंग स्टार्ट हो गई है, तो क्या करना है। अगर बच्चों में स्नीजिंग स्टार्ट हो गई है, रनिंग नोज स्टार्ट हो गई है, तो आप अपना रिंग फिंगर लेंगे, और रिंग फिंगर का जो मिडिल जॉइंट है, सबसे नीचे वाला जॉइंट, और उसके बाद जो इससे ऊपर वाला जॉइंट है मिडिल जॉइंट, इसको जॉइंट को आपको येलो कलर से इस जॉइंट के ऊपर पूरा एक येलो कलर का रिंग बनाना है, इस तरह से पूरा कवर कर देना है रिंग की तरह। और ये आपको दोनों हाथों में करना है, इस भी हाथ में और अपने दूसरे हाथ में भी। इस तरह से आप रिंग बनाएंगे। और ये जो आप कलर यूज़ करेंगे ये नॉर्मल स्केच पेन है, जो आपके बच्चों के पास आपके अवेलेबल होंगे। तो आप बिल्कुल नहीं सोचें कि कौन सा कलर लेना है, आप सीधे बच्चों की अलमारी खोलें और उसमें से स्केच पेन निकालें और उसको यूज़ करें। इसी के साथ अपनी रिंग फिंगर में जो आपने येलो सर्कल बनाया है, उसी के नीचे जस्ट आपको एक और सर्कल बनाना है, वो होगा ब्लू कलर से। सेम फिंगर पर अगर स्नीचिंग या रनिंग नोज स्टार्ट है, तो आप सेम फिंगर पर पहले येलो कलर की रिंग बनाएंगे दोनों साइड, और फिर उसी के नीचे ब्लू कलर की रिंग बनाएंगे, और ये आप दोनों हाथों में करेंगे। इन बोथ हैंड्स। ये इलाज है अगर रनिंग नोज है या स्नीजिंग स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपको ड्राई कफ आ गया है, मान लीजिए खांसी आ रही है, धसका आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, अपने सीधे हाथ की जो आपकी सबसे छोटी उंगली है उसका लास्ट वाला जॉइंट मतलब जो आपकी हथेली से मिला हुआ जॉइंट है, ये वाला जॉइंट, इसके ऊपर आप पर्पल कलर लेंगे और पर्पल कलर की एक रिंग बनाएंगे। सबसे छोटी उंगली का लास्ट वाला जॉइंट आप कवर करेंगे पूरी तरह से पर्पल कलर से, और एक रिंग बनाएंगे। ये आप तब करेंगे जब सूखी खांसी है, धसका आ रहा है। अगर धसके के साथ साथ आपको खांसी भी है और साथ में बलगम भी है, तो आप क्या करेंगे, अपने सीधे हाथ की सबसे छोटी फिंगर का सबसे लास्ट वाला जॉइंट, ये वाला देखिए, इस पर मैं ऑलरेडी कलर लगा चुकी हूँ, तो मैं इसको आपको इस वाले फिंगर पे लगा के बताऊंगी, लेकिन आपको लगाना सीधे हाथ पर ही है,
सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली का लास्ट वाला जो जॉइंट है उसको आपको कवर करना है ऑरेंज कलर और ब्लू कलर से। आपको ये दोनों कलर लेने हैं। अगर खांसी है और खांसी के साथ साथ बलगम भी आ रहा है, गीली खांसी है, तो आपको क्या करना है, सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली का जो लास्ट वाला जॉइंट है जो आपकी हथेली से मिला हुआ है उसको आप कवर करेंगे ब्लू कलर से और ऑरेंज कलर से। मेरे इस हाथ में ऑलरेडी कलर लगा हुआ है, तो मैं आपको अपने दूसरे हाथ में कलर लगा के दिखाती हूँ कैसे करना है आपको। सबसे पहले आप ऑरेंज कलर का एक सर्कल बनाएंगे। अपनी लिटिल फिंगर जो है, स्मॉल फिंगर, उसका लास्ट वाले जॉइंट को कवर कर देंगे पूरी तरह से ऑरेंज कलर से। देखिए इस तरह। और फिर इसी को आप इसी के बिल्कुल जस्ट नीचे इससे मिलाते हुए एक और सर्कल बनाएंगे जो होगा ब्लू कलर का। देखिए इस तरह से, देख पा रहे हैं आप। पहले ऑरेंज और फिर उसके ऊपर आप या उसके नीचे आप ब्लू कलर का एक सर्कल बनाएंगे। और आप पूरी कोशिश कीजिएगा कि ये सर्कल जब आप इस तरह से कलर लगाएंगे तो ये कम से कम 6 से 8 घंटे आपकी बॉडी पर रहें। इसका अगर आपको इंस्टेंट और जल्दी से जल्दी आपको इसका फ़ायदा चाहिए, जो महिलाएं हैं वो आजकल घर के कामों में लगी हुई हैं पूरे दिन, तो उनके लिए पॉसिबल नहीं होगा कि वो 8 घंटे तक इसको रख पाएँ। तो वो लोग जो इसको दिन में नहीं लगा पाते, वो रात को इन पॉइंट्स को लगा के सो सकते हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट करूँगी। अगर आपको स्नीजिंग स्टार्ट हुई है, रनिंग नोज़ है, तो आप क्या करेंगे, अपनी बोथ रिंग फिंगर का जो आपका मिडिल जॉइंट है उसको येलो और ब्लू कलर से रिंग को कवर करेंगे। अगर आपको कफ है लेकिन ड्राई कफ है तो आप क्या करेंगे, अपने राइट हैंड साइड की जो आपकी लास्ट वाली फिंगर है, स्मॉल फिंगर, उसका लास्ट वाले जॉइंट को पर्पल कलर से आप सर्कल बनाएंगे, जैसे कि आप देख रहे होंगे ये मैंने बनाया हुआ है। अगर आपको खांसी है लेकिन साथ में बलगम भी आ रहा है, गीली खांसी हो चुकी है, तो उसको सही करने के लिए आप क्या करेंगे, अपने सीधे हाथ की स्मॉल फिंगर में सबसे लास्ट वाले जॉइंट में आप इस तरह से 2 रिंग बनाएंगे। एक होगी ऑरेंज और एक होगी ब्लू कलर से। ये कलर जब आप अपनी बॉडी पर लगाते हैं तो ये बहुत तेज़ी से काम करते हैं, क्योंकि ये जो हम कलर इसको यूज़ कर रहे हैं ये उस पर्टिकुलर हमारी बॉडी ऑर्गन को रिप्रेजेंट करता है और इसकी हीलिंग करता है। तो आप इनका घर बैठे पूरा लाभ उठा सकते हैं। आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। और अपने बच्चों कितने भी छोटे बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सबके लिए ये बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं। बिना डरे आप इन्हें यूज़ कीजिए। आपके घर में ही है सब चीज़ों का इलाज, और इसका पूरा फ़ायदा उठाइए। हमेशा स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरे साथ बने रहिए।